भारत माता की जय। शिप नू प्रैक्टिकल नॉलेज पंडित दीनदयाल उपाध्याय स्मारक ट्रस्ट जूनागढ़ मर्चेंट नेवी में कारकिर्दी बनावा माटे सागर पुत्रों माटे फ्री सेमिनार नू आयोजन आज रोज करवामां आव्युं होय। सामाजिक सद्भावना समिति कोडीनार तो भारत माता की जय। भाई यादव कोडीनार सामाजिक सद्भाव समिति कोडीनार तरफ थी सागर पुत्रों सघन तालीम माटे आज रोज अंबुजा सीमेंट फाउंडेशनों के केवीके छे किसान विकास केन्द्र एना लाभार्थ सानिध्य में एक सेमिनार राखवामां आव्यो छे। एमां वक्तव्यनी साथे प्रेक्टिकलनो पण अभ्यास करवानो छे। साथे साथे आखा तालुकाना वेलणकोटना माढवाड मूलद्वारका मठ आ गामोना सागरपुत्रो आजे सघन तालीम लीधी छे। ए तालीम आपवा माटे अंबुजा पोर्टना कैप्टन संकल्प सिंह, वेरावल मरीन बोर्डना दवेश साहेब, जामनगरना शिपिंग कॉर्पोरेशनना नीलेश भाई अने वेरावल कोस्ट गार्डना साहेबो ए बधाए सरस तालीम आपी छे। अत्यारे अहींया अंबुजा पोर्ट उपर अमे बधा हाजर छीए। प्रेक्टिकल माटे शिपनुं मार्गदर्शन थशे, त्यां बधा अनुभव आपवामां आवशे, प्रेक्टिकलनुं ज्ञान आपवामां आवशे અને ખૂબ સારા માહોલમાં આ કાર્યક્રમ કરવામાં આવ્યો। આ કાર્યક્રમનો હેતુ એવો હતો કે સાગરપુત્રો જમીન આખી દુનિયામાં જમીન છે એનો એક ભાગની છે અને ત્રણ ભાગમાં પાણી છે, તો એક ભાગની ઉપર રહેનારી વસ્તી છે ક્યાં સુધી એના ઉપર નિર્ભર રહેશે, એટલા માટે વિશાળ સમુદ્રમાં ખૂબ રોજગારીની તકો છે। આ તકોથી માહિતગાર થાય, કારણ કે જે સાગરપુત્રો છે એનો જે દુનિયા છે એ ટૂંકી હોય છે અને શિક્ષણના અભાવને કારણે ખૂબ અંધશ્રદ્ધામાં માનતા હોય છે અને એને કારણે કેટલાક લેભાગુ તત્વો એનું ખૂબ શોષણ કર્યું અત્યાર સુધી, એ વાત અમારા ધ્યાનમાં આવી અને અમે અહીંયાના પોર્ટના કેપ્ટન છે સંકલ્પસિંહ એને મળ્યા કે ભાઈ આવું છે તો આમાં તમે શું મદદ કરો, તો એણે સહર્ષ સ્વીકાર કર્યો કે અમે એને એક સરસ મજાની તાલીમ આપશું વિના ખર્ચે અને એના સૌજન્યો પણ મળી ગયા છે। તાલીમ પણ સરસ મજાની આપી છે અને એ મરીન વિશે ખૂબ સારું માર્ગદર્શન આપવામાં આવ્યું છે। હવે અત્યારે અમે પ્રેક્ટિકલ માટે શિપ ઉપર જઈએ છીએ અને આ બધાનો આમાં જે કંઈ પણ લોકોએ સહભાગ કર્યો છે, સહભાગી થયા છે, એ બધાનો ખૂબ ખૂબ આભાર। આ તકે એસપી પટેલ મરીન ઇન્ડસ્ટ્રી છે એકેડેમી માણાવદરની એ લોકોના પણ વિદ્યાર્થીઓને ખૂબ લાભ મળ્યો છે એનો પણ અમને જાણવા મળ્યું, ત્યાંના સાહેબોએ પણ ખૂબ સારો સહકાર આપ્યો છે, એ લોકો પણ અત્યારે અમારી સાથે જ છે, શિપના માર્ગદર્શન લેશે બધા। હું એસપી મરીનમાં એકેડેમીમાં ઇન્સ્ટ્રક્ટર છું, અત્યારે અમે શિપ વિઝિટ માટે આવ્યા છીએ, બાકી છોકરાઓને ખબર પડે કે શિપ કેને કહેવાય ને શિપમાં શું ફેસિલિટી હોય છે તે દેખાડવા માટે આવ્યા છે અને જાગૃત કરવા માટે આવ્યા છે કે સિમેન્ટ લોકો વધારેમાં વધારે લાભ લઈ શકે અને સિમેન્ટ જોઈન કરી શકે સિમેન્ટશીપ, એટલા માટે અમે આવ્યા છીએ। આ બધા સૌ અમે બધા ભેગા થઈને બસ બાબુ મારું નામ છે જિગ્નેશભાઈને જોધા બાપાને બધા અમને મિટિંગ કરેલી અને આયોજન થયું કે બધા યુવાનોને પ્રેરિત થાય કે કેવી રીતે પ્રેરિત થાય અને કેવી રીતે જાગૃત થાય કે જે મર્ચન્ટ લેવીમાં બધા છોકરાઓ ફોર્મ ભરે છે અને એના માટે પ્રેરિત થાય અને આગળનું ભવિષ્ય કેવી રીતે સુધરે એવી રીતે જિગ્નેશભાઈએ બધા અમને વાત કરેલી અને બધાના વતી ગામ વતી મેં આભાર માનું છું અને ફરીથી પાછું એવું આયોજન થાય એના માટે શુભેચ્છા। ખૂબ ખૂબ આભાર, ખૂબ ખૂબ આભાર, તાલીઓથી વધાવી લઈએ ભારત માતાજી જય। ચાલુ છે આ તો બધી માલવાહક કહેવાય, આપણે મુંબઈથી ગોવાને જાય ને એમાં મજા અલગ છે। અગર અંદર ફાયર હો ગયા તો ઉસકો જો ખીચેગા ના તો ડેમ્પર ક્લોઝ હો જાયેગા તો જ્યાદા આગ ફેલેગી નહીં, સમજ ગયા ના।
ये 100% कैपेसिटी का लाइफ बोट है, समझ गया ना। कभी के दो साइड पे रहता है। ये बीट देख रहे हैं ना, उसमें कौन से पैटर्न से डाला है रोप? फिगर ऑफ एट। ओके, तो रोप कॉइल की दिखाई दे रही है आपको? आफ्टर पुटिंग द रोप ऑन द बीट यू हैव टू स्क्वायर अप दिस वे, इसकी तरह रखना है हमें। ओके okay? और ये बैक स्प्रिंग है, आफ्ट स्प्रिंग, जब हम लोग फॉरवर्ड में जाएंगे तो फॉरवर्ड स्प्रिंग दिखाई देगी। यहाँ से जो पीछे गई है अभी वहाँ आगे कोई हिस्सा नहीं है, इसलिए हम लोग को स्टर्न लाइन नहीं दिखाई दे रही है। ओके okay? और जो सीधी जाती है लाइन उसे क्या कहते हैं हम लोग? ब्रेस्ट रोप। ओके, वो जो है यहाँ तो विंच कोई है नहीं, वो जो रोलर है उसी से लोग सब काम चलाते हैं। वो दिख रहा है ना बीच में पेडेस्टल वाल, वो इलेक्ट्रिक वाला है। यहाँ रोप स्टॉपर दिखाई दे रही है आपको? हाँ, सिंगल रोप स्टॉपर। अभी आपको मूरिंग लाइन दिखाई दे रही है, कितनी थिकनेस है उसकी? हम लोग वहाँ जो प्रैक्टिस में करते हैं उतनी पतली है। ये जहाज छोटा है फिर भी इसको कम से कम 70 mm का रोप है इधर। ओके okay, और उसके लिए स्टॉपर भी देखिए कितना ठीक है। yes, समझ में आ रहा है ना? yes, sir. और ये है इनका लाइफ बोट है। ये लाइफ बोट, हाँ ये छोटा है, ये बार्ज है, जहाज नहीं है। ओके okay? आप लोग को वेंट हेड दिखाया गया था, पता है वेंट हेड कहाँ है? कहाँ है वो वेंट हेड? नहीं है, वो फनल है, इधर है वेंट हेड। ओके, MOB मार्कर कहाँ है? MOB मार्कर आपको बताया गया ब्रिज विंग के पास MOB मार्कर होता है, दैट इज ब्रिज विंग। आई वो नमस्कार, जय श्री राम, भारत माता की जय। आज आप सागरपुत्रों खास कर मूलद्वारका मठ माडवड़ कोटड़ा जे बंदर जो सागरपुत्रों एमना प्रशिक्षण मेटे खास कर सागरपुत्रों ने जे लोग गैरमार्गे दौरता था खास कर ट्रेनिंग जे लाखों रुपया फीस जे डुप्लिकेट सर्टिफिकेट आपी अने क्या क्या इन्हें छेतरपिंडी थी तो एना थी अमे कैप्टन साहेबनी रजूआत करेली। अमने एक विषय मुकेलो कि भाई आ लोग ने प्रॉपर मार्गदर्शन मिले, तो कैप्टन साहेबे पर खूब साथ सहकार आप्यो अने राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघनी प्रेरित पंडित दीनदयाल उपाध्याय अने सामाजिक सद्भाव समिति कोड़ीनार द्वारा आ एक महाकैम्पनु आयोजन करवामां आव्युं, जेथी करीने मठ मूलद्वारका माडवड़ कोटड़ा अने चौहाणनी खाण गामना स्वयंसेवकों साथे मळी अने आ कार्यने सफल बनाव्युं छे। खास करीने सामाजिक समरसमाँथी जाधव साहेब, रविभाई तालुका कार्यवाही अमारे अने दरेक स्वयंसेवकोए अने खास करीने धन्यवाद मानीए कैप्टन साहेबनो के जेमने फूल सहयोग आप्यो छे, अने कृषि विज्ञान केन्द्र टीम राजेन्द्र भाई परमार, आ खूब आ बधा लोकोना साथ सहकारथी आजे आ कार्य सफल थयुं छे। जय श्री राम, भारत माता की जय। जय श्री राम, माता की आराम से खड़े ले लेना, आराम से मैं आपको करा देगा।
पता होना चाहिए। थ्योरी आपको पता है लेकिन प्रैक्टिकल के लिए भी आपको एक बार जहाज का होना चाहिए। जिस प्रकार आदमी का हार्ट होता है उसी प्रकार ये जहाज का हार्ट है। ये बंद हो गया सब कुछ फेलियर हो जाता है, ठीक है ना। उसके बाद में मैन्युअली जो चार्ट होते हैं उसके बेस पे और मैग्नेटिक कंपास दो चीज़ होती है उसके बेस पे आपको चलना होता है। जहाज में पानी कितना है नीचे, डेप्थ कितनी है, कहाँ क्या होता है, उसके लिए जायरो कंपास है, ठीक है ना। यहाँ डेप्थ है, जायरो है, डेप्थ यहाँ पे दिखेगा, उसका डिस्प्ले यूनिट यहाँ पे है। आप जा रहे हो दी सी में कहीं पे कॉन्क्रीट क्या है, चार्ट के बेस पे जा रहे हैं लेकिन कहीं कहीं पे ऐसा होता है कि सडनली कुछ निकल जाता है, तो डेप्थ आपको पता नहीं होती, तो इसमें आपको डेप्थ कंटिन्यू पता होती है। ये रडार है, दो होता है, एस बैंड और एक्स बैंड। जैसे अंदर आए और एस बैंड चालू, एक्स बैंड बंद करना पड़ता है, दोनों साइड में दो रडार रहता है, ठीक है ना। ये GPS है, ठीक है ना। जिस प्रकार अपने गाड़ी में रहता है सेम इसमें ऑटो GPS आप ऑटो पायलट करके भी डालते हो। आपका पोजीशन इसमें जो फीड करोगे वही पोजीशन डीजी शिपिंग को, कोस्ट गार्ड को, नेवी को, दूसरे शिप्स को, कंपनी ओनर को, सबको देखेगा पीछे, तो उनको सबको ये पोजीशन इसमें देखेगी। ये VHF है, ठीक है। इसमें चैनल है, इंटरनेशनल चैनल 16 है, वो 16 इंटरनेशनल चैनल होता है, ठीक है ना। आपको किसी जहाज को रिप्लाई देना है या किसी को बुलाना तो 16 पे बुला के फिर आप अपने चैनल पे वापस रिवर्ट हो सकते हैं। ये पूरा इंजन रूम का है, जो नीचे रहता है इंजन रूम, सेम पैनल यहाँ पे पैनल रहता है, उसी पैनल को यहाँ से उसको एक्नॉलेजमेंट करना पड़ता है, उसके बाद में नीचे के जो भी रहता है। ये स्पीड का है, आपको स्पीड जितनी देनी है, स्टर्न जाना है और पीछे जाना है, आगे जाना है, हेड जाना है, मूविंग करना है, उस बेस पर ये स्टर्न का रहता है। दोनों आगे फुल देगा तो फुल हेड हो जाएगा, पीछे दोगे तो पूरा एस्टर्न में रहेगा। और जैसे इसको 1x1 करोगे आगे घुमाने का, तो इसको पीछे करोगे, इसको आगे करोगे तो आपका स्पीड के साथ में टर्निंग करेगा पोर्ट और स्टारबोर्ड, ठीक है ना। इसमें भी पोर्ट कौन सा साइड है, कंफर्म कर लो एक बार अभी भी, कंफर्म कर लो पोर्ट कौन सा है, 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 ये वाला पोर्ट हमेशा अपना दाएं, ये हमेशा अपना पोर्ट रहता है, राइट हैंड स्टारबोर्ड रहता है, ग्रीन और रेड, ठीक है ना। मैंने पोर्ट बोला, ठीक है ना। अभी आपको जैसे घुमाना है तो इसके बेस पे ही घूमेगा, आपको पोर्ट घुमाना है या स्टारबोर्ड घुमाना है तो इंजन जैसे आगे दोगे एक इंजन को और एक इंजन पीछे रहोगे तो मूविंग करेगा उस बेस पे रहता है। ये विंड इंडिकेटर है, ठीक है, विंडेज का रहता है, कितना विंड है और डायरेक्शन क्या है, ठीक है। चालू नहीं होगा शायद जो भी है, ठीक है। मैग्नेटिक कंपास यहाँ पे है, फिर यहाँ पे कंपास है, यहाँ पे और यहाँ पे, ये सब पूरा एक साथ में कॉम्बिनेशन रहता है मैग्नेटिक कंपास के साथ में, ठीक है ना। जब भी होता है ऑटो कंपास पे भी है और ये मैनुअली पायलट, जैसे यहाँ पे अभी आप है, यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी दे दिए। अलग अलग शिप में अलग अलग उसका फंक्शन होते हैं। ये टेस्ट भी होता है ना, स्टीयरिंग टेस्ट, हाँ स्टीयरिंग टेस्ट होता है ना, ये सब स्टीयरिंग टेस्ट, ये है मैनुअली, ये है इसको टेस्टिंग करना रहता है, क्योंकि मैनुअली आपका ये भी जाम है तो आप कहाँ बीच दरिया में बंद हो गए, तो यही सबसे इसी से इमरजेंसी है, तो इसको जॉयस्टिक है जिससे पायलट आता है, ये जो पायलट रहता है उसके लिए। अभी ये अभी आपका टेस्टिंग नहीं करोगे, नहीं ठीक है ठीक है, और जिस दिन जहाज का इमरजेंसी हुई और उसी दिन यही नहीं चला तो आपका कुछ भी नहीं चलेगा, क्योंकि इंजन तो फेल हो गया, आपका सब कुछ इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट भी फेल हो गया, इलेक्ट्रॉनिक भी फेल हो गया, इंजन भी फेल हो रहा है, ठीक है ना। अब आप जाओगे किस पे, डीजी पे जाओगे, डीजी पे जाने के साथ में आपको किस पे रहोगे, मैन्युअली रहोगे। मैन्युअली के लिए आपको चार्ट चाहिए और मैग्नेटिक कंपास चाहिए, दो चीज़ें होगी तभी आप मैन्युअली उसको आप हेडिंग करके नेक्स्ट जो आपको नियरेस्ट पोर्ट रहेगा, हाँ ये दिखाएगा, ये जब चालू करोगे तो यहाँ से आपको दिखेगा। और ये सब एक साथ में, ये क्या है ना आपका करेक्शन करने के लिए, आप देख रहे हो तो करेक्शन करने के लिए यहाँ पे सब एक साथ में डिस्प्ले, इसीलिए डिस्प्ले यूनिट एक जगह पे रहता है ताकि, और ये जितना भी आपका रडार ऊपर एंगल कर रहा था रडार का, कितना पे है पोर्ट साइड और स्टारबोर्ड, कितना डिग्री पे जाना है, जो आपको बोलते हैं वो यहाँ पे देखेगा। जैसे बोलेगा ना हार्ड स्टारबोर्ड 10, तो आपको 10 डिग्री यहाँ पे जाने का है, ठीक है। मैक्सिमम कितने तक जाता है, क्यों 30 तक ही क्यों जाने का, बाद में वो रडार से हो जाता है पूरा, वो पूरा हो जाता है ना सर, नहीं क्यों 40 तक है ना उसमें, 50 तक, 45 तक है उसमें, मैक्सिमम तक इधर नहीं जा सकते, क्यों 30 तक ही क्यों, 45 तक क्यों नहीं जा सकते, बाद में सर वो पूरा नहीं घूमता है ना सर। उसमें क्या रहता है कि 35 के अबव यदि जाओगे
और इनकेस कुछ हो गया, इंजन फेलियर हो गया या कुछ हो गया, तो आपका क्या रहेगा, जहाज वापिस आप उसको घुमाने जाओगे तो घूमेगा नहीं। तो आपके पास क्या 15 डिग्री आपके पास में 15 तक का आपके पास रेशियो है, आप उसको वापस 30 तक लेके जाने के बाद आप घुमा सकते हो। लेकिन एक बार इंजन फेल हो गया और आप मैक्सिमम में ही हो तो आगे जाने के लिए आपको जहाज अब वापस घूमेगा ही नहीं, तो आपका जहाज क्या है ना उसी डिग्री पे घूमता रहेगा। इसलिए इन हैंड रखते हैं सेफ प्रैक्टिस जो बोलते हैं ना, उसके लिए वो 10 जो रहता है वो रेशियो 10 का हाथ में रखते हैं, 30-35। इसलिए एक बार ये बता देंगे, ठीक है ना। ये सब लाइट्स के हैं, इंडिकेटर है, बाकी वो सेम रडार है, नेविगेशन लाइट्स जितनी भी है सबके अलग अलग लाइट्स का है उसका इंडिकेटर्स के लिए, ठीक है ना। आपने मैनुअली हैंडलिंग करना है, ये आपका सैटेलाइट थ्रू है, ठीक है ना, ये पूरा सैटेलाइट है। स्टीयरिंग गियर रूम तो पीछे आता है, इसके नीचे स्टीयरिंग गियर रूम नीचे है, अलग अलग जहाज में अलग अलग रहता है। अब ये जहाज क्या पूरा एकोमोडेशन के साथ में बना हुआ है, स्पेस क्या ना मैक्सिमम कार्गो लेके जाना होता है, उसी बेस पे हर एक जहाज का वो बिल्ट अप करते हैं। ये जैसा अभी वेदर का है, इनमारसेट सी है, ठीक है, ये VHF है, ये SSB का है, यहाँ पे इमरजेंसी अभी जैसे हुआ, ठीक है ना, तो जो वहाँ पे नहीं है यहाँ पे है। और इसको ये ढक्कन क्यों देकर रखते हैं, बिना कुछ काम के प्रेस ना हो जाए। हाँ, इमरजेंसी इनकेस कुछ हो गया और गलती से हो गया तो फॉल्ट हो जाता है, तो किसी को भी फॉल्ट में ना आए इसलिए वो रहता है वो अनटेनलेस, जब तक इमरजेंसी नहीं है तब तक आप इसको हटा के डिस्टेंस नहीं करने के, उधर देखते हैं इधर क्या, ठीक है। ये सब चीज़ें वो है सैटेलाइट के थ्रू, आप सैटेलाइट से इसको बात भी करना है, यहाँ पर टेलीफोन भी है, तो ये सैटेलाइट इक्विपमेंट्स है और वहाँ पर मैनुअल इक्विपमेंट्स, ठीक है ना। ये ब्रिज बोलते हैं, ठीक है। अभी नीचे जाओगे वापस, एक आदमी यहाँ नीचे खड़ा रहेगा, ठीक है, ओके। एक आदमी जहाँ गेट खोला था उधर खड़ा रहेगा, और एक आदमी उससे दूसरे वाले, तीन आदमी खड़ा रहने का, वो लोग अंदर ऊपर आ जाएंगे, फिर आप लोग चले जाएगा। पायलट बार बार अंदर नहीं आएगा, तो उसके लिए वो कंपास यूज होता है, उसके लिए वो यूजेस होता है। जब बाहर से जब मैनुअली इन आप हार्बर के अंदर जा रहे हो, बाहर से आके आप हार्बर के अंदर पायलट की ड्यूटी होती है, तो उस समय वो यूज करने के लिए उसका रहता है कि कंपास के बेस वो हेडिंग के लेके जाएगा कि इतनी डिग्री पे जाना है, तो वो रहता है, ठीक है। नमस्कार दोस्तों, ओर्डिनर की आवाज यूट्यूब चैनल लाइक आपो, सब्सक्राइब करो और कॉमेंट में लिखो भारत माता की जय। नमस्कार मित्रों, तुम जो रहा छो ये कोडीनार शहर नु गाम मुर्दवार का गाम हो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ द्वारा प्रेरित पंडित दीनदयाल उपाध्याय ट्रस्ट जूनागढ़ और सामाजिक समरसता कोडीनार द्वारा आज आ शीखना विजिट मैं आया है प्रेक्टिकल नॉलेज मैं सागरपुत्रों में जीती आना समय की अंदर दरियाना मार्ग पर मछुआरा समाज के सागरपुत्रों से इमने रोजगार मिली सके पोते आत्मनिर्भर कर सके आ उद्देश्य की आ एक नाम कार्यक्रम राखेला खास कर हरिओम JKMR कोडीनार की आवाज हमेशा सामाज सारा काम में सहभागी हो तो दरेक तालुका लोग ने अपील है कि आ चेनल ने सब्सक्राइब करें और शेयर करें। जय श्री राम भारत माता की जय।
रहा है, किसको रहा है, पीछे हरिओम हरिओम हरिओम। કોડીનાર શહેરની અંબુજા કંપની અને અંબુજા કંપનીની આ જેટી હોય છે મિત્રો, આ જેટીએ લૂઝ સિમેન્ટ ભરવા આવતી હોય છે, દરેક કંપનીઓની અને અંબુજા કંપનીઓની પોતાના પણ જહાજ છે। અત્રે તમે જોઈ રહ્યા છો જે મુદ્વારકા અને અંબુજા કંપનીની જેટી છે। મિત્રો તમને આ વિડીયો કેવો લાગ્યો લાઈક આપો, શેર કરો અને કોમેન્ટમાં લખો। જય દ્વારકાધીશ।